हेलो फ्रेंड्स, जायफल का इस्तेमाल करके 8 महीने के ऊपर के बच्चों को सर्दी, खांसी और पेट की प्रॉब्लम से कैसे बचाना है ये आज मैं आपको बताऊंगी। इसके लिए जायफल को अच्छे से घिस लेंगे और एक चम्मच में निकाल लेंगे। जायफल बच्चों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है। इसके लिए इसमें थोड़ी सी हनी डाल देंगे जिससे बच्चे आसानी से इसे खा सकें। इसे खाने से बच्चों की सर्दी, खांसी, जकड़न, पेट में दर्द, पेट में गैस बनना इन सब से तुरंत आराम मिलेगा। और ठंड में बच्चों के लिए जायफल किसी अमृत से कम नहीं है। सब्सक्राइब फॉर मोर।